माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत ही क्यूट से बच्चे हैं, कलरफुल्स, एक से बढ़कर एक है। बहुत ही खूबसूरत है, पूरी तरीके से जो है ना प्यारे, बहुत क्यूट बेबीज। देखिए एक बच्चा आया ग्रीन सा, बहुत ही एक्टिव है। बहुत ही प्यारी आवाज़ है दी वॉइस, कलरफुल। 24 घंटे की बच्ची है, तो आपको हर वक्त यहाँ से ब्रीड मिल सकती है भाई के पास। हाँ बैठा है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बच्चे हैं, सेहतमंद बच्चे हैं। इनको अगर आप घर में भी फीड कराएं, ये आपको 40 दिन के अंदर 2 kg जो है ना वेट बढ़ा कर कि आप बाज़ार से लेते चिकन, और इसका ख़र्चा भी जो है ना आधा समझ।
बड़ी बस्ती है। हाँ वो दोबारा खाने के लिए दूध में बढ़िया सु नहीं तो साथ हो भाई कितने में जाएंगे कितना भाई 6 भाई। अच्छा इसमें 10 में कम नहीं मारते यार नहीं मारते। ये कौन से और ये कितने माशाल्लाह जी बहुत ही खूबसूरत हैं कलरफुल बेबीज। सात सौ बनने